कैसे हैं प्यारे दर्शकों? आज ठंड बहुत है अयोध्या में, इसलिए मैं अपने घर से ये रील बना रहा हूं। इसे शेयर जरूर करना, आपके लिए बना रहा हूं। 3 जगह की मिट्टी ध्यान रखना। एक बेल के पेड़ के नीचे की मिट्टी, दूसरी पीपल के नीचे की मिट्टी, तीसरी बरगद के पेड़ के नीचे की मिट्टी। ये सोमवार को उठाकर शिवलिंग पर इसका अभिषेक करने से आपकी सभी इच्छाएं शीघ्र पूर्ण होती हैं।